हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब। वेलकम बैक टू ज़ेनर इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल। ज़ेनर इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है रज़ा। सर्दी का मौसम चल रहा है और सर्दी के मौसम में गर्म पानी हर इंसान की ज़रूरत है। और वो कहते हैं ना, सर्दी में जब ठंडा पानी सताता है तब तो वाटर हीटर याद आता है। तो ऐसे में अगर आप कोई वाटर हीटर परचेज़ करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें अंत तक। एज़ यू नो, आई एम रनिंग इलेक्ट्रॉनिक शोरूम। तो इस वीडियो में आपको जो भी जानकारी गीज़र के बारे में मिलेगी वो मेरे एक्सपीरियंस पे बेस्ड होगी। गीज़र आपको जो मेनली मार्केट में 3 टाइप का मिलेगा: इलेक्ट्रिक गीज़र, गैस गीज़र, स्टैंड गीज़र। इस वीडियो में आप सबके सामने जो इलेक्ट्रिक गीज़र के बारे में बात करूंगा। कोई भी इलेक्ट्रिक गीज़र परचेज़ करने से पहले आपको जिन बातों का ध्यान रखना चाहिए, उसमें से पहला पॉइंट ये है कि उस इलेक्ट्रिक गीज़र की इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन। दूसरा पॉइंट, उस इलेक्ट्रिक गीज़र का स्टार रेटिंग। थर्ड पॉइंट, वारंटी। अब जाहिर सी बात है, पैसा किसी प्रोडक्ट पे आप लगा रहे हैं तो कम से कम आप कोई ऐसा गीज़र चूज़ कीजिए जिसमें आपको जो प्रोडक्ट पे कम से कम 2 ईयर की वारंटी एंड इनर टैंक के पे 5 या 7 ईयर की वारंटी मिले। कंसीडरिंग दिस 3 पॉइंट, इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन शुड बी द प्रायोरिटी फैक्टर बिफोर डिसाइडिंग एनी इलेक्ट्रिक गीज़र। सो इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो में आपके सामने लाया हूँ 2 इलेक्ट्रिक गीज़र का जो है अनबॉक्सिंग और रिव्यू। और जिन 2 इलेक्ट्रिक गीज़र का रिव्यू मैं इस वीडियो में करूँगा आप सबके सामने, वो खुद मैं अपने शोरूम से सेल कर रहा हूँ कुछ सालों से, और अभी तक कोई कंप्लेन नहीं है उस गीज़र। तो आप ट्रस्ट कर सकते हैं उस पर, उस इलेक्ट्रिक गीज़र को परचेज़ करने से पहले। तो चलिए देखते हैं, शुरू करते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड। प्रोडक्ट का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ से एक गीज़र परचेज़ कर सकते हैं। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि फ्यूचर में ऐसे नॉलेजेबल वीडियो आपको मिलती रहे। तब तक के लिए इतना ही, आगे मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में आप सबसे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।